देख लो, ये हाथ से खाना पक रहा है। ये सरदार जी हमारी मदद में लगे हैं और हाथ से चाय बना के पी रहे हैं, हाथ से खाना बना रहे हैं। हड़ताल के मजे ले रहे हैं साहब। मोटर मालिकों पे जरा सा लोड क्या पड़ गया, हड़ताल करके बैठ गए। अरे ड्राइवरों के बारे में किसी ने कब कुछ सोचा है कि ड्राइवरों के ऊपर क्या बीतती है, कहाँ कहाँ भटकते हैं। 24 घंटे की ड्यूटी में मिलता क्या है हमें? 10-12 हजार रुपये, वो भी चोरी करके। मोटर मालिक कौन सा देता है हमें तनख्वाह? 5,000 बोल देते हैं कि 5,000 तनख्वाह है, 7,000 तनख्वाह है। जब हिसाब कराने जाते हैं तो तुम्हारा ये शॉर्टेज है, तुम्हारा ये शॉर्टेज है, तुम्हारा इतना डीजल ज़्यादा है, सब काट दिया जाता है। कुछ मिलता नहीं है भाई लोगों। परिवार हमारा पता नहीं कहाँ है, हम कहाँ हैं, हमारे कोई ठिकाना नहीं है। पता नहीं, ना जाने कब हमारे घर पे पहुँचेंगे हम या नहीं भी पहुँचेंगे। हमारा परिवार हमारा इंतज़ार करता रह जाता है। पता नहीं ड्राइवर भाइयों का कब सॉल्व होगा कोई। ना हमें तनख्वाह मिलती है किसी से, ना गवर्नमेंट से हमें कोई सपोर्ट मिलता है। रास्ते में पब्लिक भी मारती है, हैं, बकाया गाड़ी वाला भी मारता है, पुलिस वाला भी मारता है, आरटीओ लोग भी मारते हैं। पैसे देने के बावजूद भी गाली गलौज होती है हमारे साथ, हैं। हमारी कोई इज्जत ही नहीं है। अरे थोड़ा समझ लो, ऑल इंडिया में इधर से इधर माल पहुंचाने वाला है कौन? ड्राइवर। मिलिट्री तो सिर्फ बॉर्डर पे बैठी सुरक्षा पे, बाकी हम ऑल इंडिया की सुरक्षा कर रहे हैं। भूखे मरने से बचा रहे हैं, अस्पतालों में मरीजों को मरने से बचा रहे हैं, वहां तक दवाइयाँ पहुंचाते हैं। दूध वाले के पास दूध नहीं होता है, उसके यहाँ दूध की गाड़ी लेके जाते हैं, दूध पहुंचाता है ड्राइवर, हैं। किसी भाई लोगों के यहाँ कुछ है नहीं, खाने पीने की सुविधा उसके तक पहुंचाते हैं ड्राइवर। बाकी ड्राइवरों की कोई सुनता है? कोई नहीं सुनी आज तक, कोई नहीं सुनेगा आज तक, और नहीं सुनी है ना सुनेगा। भगवान न करे एक दिन ऐसा आ जाए कि ड्राइवर सारे खत्म हो जाए और मोटरें जहाँ की जहाँ धरी रह जाए, जैसी आज धरी हुई है, खड़ी है। जिस तरह हड़ताल में आज खड़ी है गाड़ियाँ, उसी तरह से एक दिन ऐसा आए। भगवान से विनती करता हूँ कि भगवान बहुत जल्दी वो दिन ला दे कि जहाँ मोटरें खड़ी है वहाँ की वहाँ खड़ी रह जाए और ड्राइवर सारे ही खत्म हो जाए। जय हिंद, जय भारत।